मोहतरम दोस्तों असलकुम आज हम उर्दू के मशहूर शायर मीर तकी मीर के हवाले से बात करेंगे जिसे खुदा सुखन भी कहा जाता है और गम का शायर भी उसे कहा जाता है और ये जानने की कोशिश करेंगे कि वो कौन सी वजूहत थी या वो कौन से अनासर थे जिनकी वजह से उसकी शायरी जो है वो यासी से भरपूर रही या गमों से भरपूर रही कोई छोटा शायर हो या बड़े शायर हो वो माशरती हालात और ज़ाती जो हालात होते हैं उससे ज़रूर मुतासर होता है यानी अगर किसी शायर की ज़िंदगी में गम हो महरूमिया हो मायूसियाँ हो तो उसकी शायरी में भी वही मायूसी होगी वही गम होंगे ये हो नहीं सकता कि कोई शायर बहुत ज़्यादा दुखी हो लेकिन वो शायरी मस्ती की करे खुशी की करे या शायर बहुत ज़्यादा खुश हो और उसके तमाम जो अशार हैं वो गम पर मबनी हो ऐसा नहीं होता इंसान के जैसे फीलिंग्स होते हैं एहसास होते हैं तो उसी के मुताबिक उसकी शायरी होती है यानी किसी की जिंदगी में अगर दुख है तो फिर उसकी शायरी भी दुखों से भरपूर होगी और अगर उसकी जिंदगी में खुशियां हैं तो उसकी शायरी में भी खुशी होगी तमानियत होगी और खुशियों का इजहार होगा यानी जैसे इंसान की जिंदगी होगी वैसी ही उसकी शायरी होगी तो जाहिर है जब मीर की शायरी भी गमों से भरपूर है तो उसके जिंदगी में भी बहुत सारे गम थे बहुत सारी मायूसिया थी उन्ही मायूसियों को कोशिश करेंगे ताकि हमें पता चले कि मीर गम की शायरी क्यों करते थे मीर तकी मीर का असल नाम मोहम्मद तकी था वालिद अपने जमाने के साहिब के रामत बुजुर्ग थे उनके अबावजदाद हिजाज से तुर्क आ गए थे और तुर्क से हिंदुस्तान में क़याम पजीर हो गए मीर तकी मीर की पैदाइश आगरा में हुई मीर को जो सबसे बड़ा सदमा पहुंचा ग्यारह साल की उम्र में वो सदमा ये था कि उनके वालिद उन्हें दागे मुफारकत दे गए यानी हमेशा के लिए जुदा हो गए और इससे पहले उनके मुँह बोले चाचा अमानुल्ला दरवेश जिससे मीर बेहद मोहब्बत करते थे वो भी इंतकाल कर गए थे और वालिद के इंतकाल के बाद उनकी परवरिश की जिम्मेदारी उनके सतेले भाई मोहम्मद हसन के जिम्मे थी लेकिन उन्होंने मीर के साथ कुछ अच्छा सलूक नहीं किया जिसकी वजह से इसी उम्र में मीर की जिंदगी कसमपुरसी का शिकार हो गई। चौदह साल की उम्र में वो आगरा से दिल्ली आ गए जहाँ शमसानदौला उनके वालिद के अकीमंदों में से थे लिहाजा एक रुपए उसके लिए रोजीना मुकर कर दिया लेकिन बदकिस्मती से नादिर शाह के हमले में शमसान कत्ल हो गए और मीर का माश भी बंद हो गया इसके बाद मीर वापस आगरा चले गए आगरा में मीर को अपनी एक अजीजा से इश्क हो गया मालूम के मुताबिक अपने मामू की बेटी से आ, मीर इश्क कर बैठा था और उसकी महबूबा शादीशुदा थी इश्क में नाकामी मिलनी थी सो मिल गई। ये मीर की जिंदगी का दूसरा बड़ा सदमा था मीर ने जिंदगी के उन मुंतलिक तजुबा का गहरा असर लिया और उन पर जुनून की कैफियत तारी हो गई। कुछ अरसा बाद दवा इलाज से जुनून की शिद्दत तो कम हुई मगर उन तजुबा का उनके दिमाग पर देरपा असर कायम रहा मीर जावेद खान ख्वाजा सरा की सरकार से भी मुतलक हुए जिसमे वो बरा नाम सिपाही थे काम कुछ भी न था इस दौरान जावेद खान भी कत्ल हुए यूं, मीर फिर बेसहारा हो गए। राजा नगर मिलकर भी रही इसके बाद नवाब असिफौ के बुलाने पर वो लखनऊ आ गए और लखनऊ में वफात पाई यही ऐसे हालात थे जिन्होंने मीर को हमेशा के लिए गम का शायर बना दिया वालिद की वफात सोतेले भाई का नाराबाज सलूक गेरोजगारी लाहा इश्क और जमाने के नागुफ्ता हालात ने मिलकर मीर को गम का शायर बना दिया अब आगे बढ़ते हैं और मीर तकी मीर के हवाले से कुछ दिलचस्प वाकयात में आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ दिल्ली में मीर तकी मीर एक मसनवी लिखी और उसे अजदाह करार दिया जमाने के शरा में किसी को चूहा किसी को सांप किसी को बिच्छू और किसी को घन ठहराया साथ ही एक हिकायत लिखी कि दामने में अजदहा रहता था जंगल के सारे हषरा जमा होकर उससे लड़ने गए जब सामना हुआ तो अजदहे ने एक ऐसा दम भरा कि सब फना हो गए मीर ने इस तरह की शायरी को मुशायरे में पढ़ा इस दौरान एक शायर कोने में बैठे हुए इसका तोड़ लिखने की कोशिश कर रहा था मीर साहब के बाद वो जाकर एक खत्ता पड़ा चूँकि पहले ही हाजरीन मीर के अंदाज से नाखुश थे इसलिए इस खत्ते सुनकर बड़ी वाह वाह हुई मीर साहब पर जो गुजरनी थी गुजर गई। उसका एक शेर कुछ यूं था हैदरे दरे करार ने वो जोर बख्शा है निसार एक दम में दो करूँ अजदर के कल्ले छीर कर एक दफा लखनऊ के चंद अमाई दीन जमा होकर आए के मीर से मुलाकात की जाए और कुछ अशार सुने जाए दरवाजे पर कोई मामा या लोंडी निकली हाल पूछ अंदर गयी एक बोरिया ला बिछा दी उन्हें बिठाया और पुराना सबूक का करके सामने रख दी मीर साहिब अंदर से तशरीफ लाए मिजाज पुर्सी के बाद उन्होंने मीर से शायरी की फरमाइश की मीर ने टालना चाहा कि आपको मेरा शायर समझ नहीं आएंगे शुरा ने अपनी कमअली तस्लीम की फिर गुजारिश की मीर ने फिर टाल दिया तंग आकर उन्होंने कहा क्या हम मजद अनवरी और हकानी का कलाम समझते हैं तो आपका क्यों नहीं समझेंगे मीर साहिब फरमाने लगे अनवरी और खाकानी की शरहें और फरहंगे मौजूद हैं और मेरे कलाम के लिए फकत मुहावरा अहले उर्दू है या जामे मस्जिद की सीढ़ियां और इससे आप लोग महरूम हैं। ये कहकर ये शेर पढ़ा इश्क बुरे ही खयाल पड़ा है चैन गया आराम गया दिल का जाना ठहर गया है सुबह गया या शाम गया और साथ ये भी कहा कि आप कहेंगे के तख्ती में गिरती है वगैरह वगैरह मगर यहाँ इसके सिवा जवाब नहीं कि मुहावरा यही है मीर साहिब को बहुत तकलीफ में देकर लखनऊ के एक नवाब उन्हें माँल के अपने घर ले गए और सरा के पास एक माकूल मकान रहने को दिया निशगा के कमरे की घड़कियाँ बा की तरफ थीं मकसद ये था कि मीर साहब बा का नज़ारा किया करेंगे और उनकी तबीयत खुश व रहेगी ये जिस दिन वहां आकर ठहरे खिड़कियां बंद पड़ी थी बरसों गुजर गए मगर ये खिड़कियां बंद ही रही एक दिन दोस्त ने उन्हें समझाया कि ये खिड़कियां बाघ की तरफ खुलती हैं आप बा का नजारा किया करें मीर साहब हैरत से पूछे क्या उस तरफ बाग भी है उन्होंने बताया कि इसीलिए तो नवाब साहिब ने ये मकान आपको दिया है ताकि आप बाग का नजारा करें मीर गजल के फटे पुराने मुसविदों की जानब इशारा किया और कहने लगा कि मैं तो इस बाघ की फिक्र में ऐसा लगा हूँ कि उस बाघ की खबर ही नहीं ये कहकर चुप हो गए समी ने करम ये थी हमारी आज की वीडियो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर ये वीडियो मुफीद है और आपको अच्छी लगी है तो बर करम वीडियो को लाइक करें और कोशिश करें कि आप चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें ताकि इस किस्म की तहकी वीडियोज या मालूमती वीडियोज हम आप तक पहुँचा सकें बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज़